उधर है। गाइस देख सकते हैं नया वाला स्पॉकेट, सॉरी स्पॉकेट बोल रहा हूँ, नया वाला प्लेट पीछे का रियर डिस्प्ले अभी लगाएंगे हम इसको। पकड़ नहीं पा रहे, पकड़ देगा सोच रहा था और फेंक दिया मैं। इससे काम होता है तो थोड़ा सेटिस्फेक्शन मिलता है गैरेज में। अगर ऐसे काम होता तो पूरा इसे अगर पोंछ के रिंग सबको अपना बाइक जैसा काम करता तब ना तो भाई अभी थोड़ा नया नवेली दुल्हन जैसा दिख रहा है। आई होप सही से काम किए हैं, सीख रहे हैं हम लोग भी। हाँ गाइस ये तो हम लोग सीख रहे हैं क्योंकि हम लोग एक्सपीरियंस नहीं है ये सब में, ये हम लोग पहली बार कर रहे हैं तो गलती होता है थोड़ा थोड़ा, लेकिन थोड़ा थोड़ा गलती में ही सीखते हैं। तो ये अपनों का फर्स्ट टाइम था तो इसलिए हम लोग सीखे कि कैसे क्या करना है। नेक्स्ट टाइम अगर करेंगे वो तो आराम से कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, बस पार्ट्स अवेलेबल होना चाहिए अपने पास। मेरा एनर्जी से नहीं हो रहा है। पहले पॉकेट को निकाल ले तबे, उसको थोड़ा देर रहने दे बे, तुरंत खोलेगा तो कहाँ होगा, अभी अभी डाला है। गाइस अभी देख सकते हैं यहाँ पे प्लेट लग चुके हैं नया वाला, इसका काम ख़त्म हो चुका है पीछे टायर का। बस अभी हम स्पॉकेट का ये वाला देख सकते हैं, इसका बेरिंग निकालेंगे। इधर लगता है बेरिंग, ये वाला बेरिंग है, इसको निकालेंगे। जो खोल रहा था सॉरी गाइस, थोड़ा ध्यान थोड़ा इधर उधर हो गया था। हम स्पॉकेट को नहीं खोल रहे हैं, हमको बेरिंग इसको को खोलेंगे। बेरिंग को खोलना है। पकड़, बेरिंग को खोलना है गाइस, मिस्टेक हो जाता है, बोल रहे थे ना। ब्रेक देते हैं हम लोग भी। हाँ जोश जोश में थोड़ा कुछ भी बोल देते हैं और कुछ भी कर देते हैं, क्या करें, एक्साइटिंग रहता है ना अपना बाइक पे काम करने का तो हो जाता है। वो रिंग गोल वाला कहाँ है, उससे थोड़ा सही से होगा। छोटा होता हाँ पकड़, पहले ठोक लो कि ये चीज़ तो निकलेगा शायद। अच्छा तो क्या यहाँ पे मारो ना एक बार। अभी ये तो बूस्ट है। अच्छा रुको रुको इतना निकल तो ये तो अभी इसको तोड़ देता है, रुक थोड़ा देर। पूछ पूरा अलग फील तो देगा कितना काम कर रहा है। दे, रुक ऐसे ही रहने दे, निकला।
ये इजी था। ये थोड़ा इजी है। ये देख सकते हैं आप, पुराना वाला बेरिंग है, ये नया वाला बेरिंग है। अगर किसी को सेकेंड हैंड चाहिए तो बोलना, क्लीन करके दे देंगे। मज़ा कर रहा था गाइस, ये बेरिंग थोड़ी ना काम चलने करेगा। जैसा लायक नहीं है। हाँ, दोबारा नहीं चलेगा वो। तो गैस ये रहा डैम्पर, इसको अभी लगाएंगे हम फटाफट। दे फाड़ फाड़ के दे भाई मेरे को। नया वाला किसे रहता है, ऐसे कि ऐसे रहता है कि ऐसे? जैसे फिट बैठ रहा है वैसे। दोनों तरफ से फिट बैठ रहा है। हाँ? ऐसे ही था, ज़्यादा नहीं होगा। ऐसे ही बैठ रहा है। डंपर किसी को सेकेंड हैंड चाहिए तो दे देंगे। सही है ये भी, हाँ कुछ हुआ नहीं है। गैस ये वाला डंपर है, सही है। इसको पूरा साफ करने से ठीक हो जाएगा। थोड़ा डीजल देकर धोने से। हाँ डीजल तो, अगर किसी को सेकेंड हैंड चाहिए तो बोलो, कमेंट में ज़रूर से मैसेज करना, कमेंट करना, कमेंट सेक्शन खुला है। अभी लग रहा है नया अभी से। गैस देख सकते हैं पूरा पीछे का टायर निकाल चुके हैं। वो रहा टायर, वो तो तभी निकाल दिए थे। अभी सस्पेंशन भी निकाले हैं, क्योंकि ये जो पीछे का टायर अगर है ना, ये वाला स्लिप हो रहा था, ये फंस गया था, तो इसलिए हम सस्पेंशन को खोले। उसके बाद जाके ये निकला, और ये बोल्ट निकला ही नहीं। यहाँ पे देख सकते हैं ये वाला यहीं पे स्टक हो गया है। यहाँ पे खजाना है। हाँ, यहाँ पे देखो कितना कचरा है घर घर का, और यहाँ पे तो और ज़्यादा कचरा देखो। तो ये सबको ये रबर निकलता है क्या? देखो कितना कचरा है, क्लीन करेंगे। नहीं निकलता है अभी, चेन को भी निकाल रहे हैं थोड़ा। तो कौन सा निकलेगा, कौन सा? ये वाला पेचकस थोड़ा दो। पेचकस उधर है। तो अभी पूरा क्लीन करेंगे अच्छे से, और ये चेन स्लाइडर है ना, इसको भी निकालेंगे, निकालने का ट्राई करेंगे। तो बने रहेगा इस वीडियो में, 2-3 पार्ट करके आएगा वीडियो। तो छोटा छोटा वीडियो रहेगा, उसमें सब आपको दिखाएंगे कैसे क्लीन कर रहे हैं, सब रहेगा, वीडियो रहेगा और टाइम लैप्स भी रहेगा। तो काम जारी है, तो बने रहेगा इस वीडियो में।
लगभग 5 बज रहे हैं और ऐसे ही आप कर सकते हो DIY, मतलब डू इट योरसेल्फ। तो खुद से करने का ट्राई करो। अब भी आप लोग भी बाइक पे जो भी काम रहता है खुद से करने का ट्राई करो। हम लोग भी कर रहे हैं और सीख रहे हैं, वैसे नहीं कि हम लोग पहले से एक्सपीरियंस है, तो सीख ही रहे हैं हम लोग भी। तो गाइस फाइनली काम ख़त्म हो चुका है और उसके बाद सर्विस भी होगा बाइक के ऊपर। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, शेयर करना और चैनल पर नए हो तो जरूर से सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।